अनोखे टोटके के नाजरीन खुश आमदीद। नज़ला ज़ुकाम खांसी से किसका वास्ता नहीं पड़ता। ये एक ऐसी मौसमी बीमारी है जिससे हर दूसरा तीसरा शख्स परेशान रहता है, और अगर ये बच्चों में हो जाए तो इंसान की परेशानी मज़ीद बढ़ जाती है। तो नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको घर में खांसी का शरबत बनाना सिखाएंगे, जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। नाजरीन, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने हमारे YouTube चैनल अनोखे टोटके को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें, ताकि ऐसी मालूमाती वीडियो आपको बर वक्त पहुँचती रहें। नाजरीन, शरबत बनाने के लिए आपने सबसे पहले 4 खाने के चम्मच यानी कि 4 टेबलस्पून पानी लेना है और इसमें 4 लौंग डालकर इसे अच्छी तरह उबालना है। जब पानी 1 चम्मच रह जाए तो इसे चूल्हे से उतार लें। फिर इसमें 2 खाने के चम्मच अदरक का रस शामिल करें और 2 खाने के चम्मच शहद मिला लें। तो नाज़रीन, ये बहुत ही फ़ायदेमंद खांसी का शरबत तैयार है। इसे आप दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आप इसकी मिक़दार को बढ़ाना चाहते हैं तो नुस्खे के मुताबिक बताए गए अज़्ज़ा की मिक़दार को बढ़ा लें। ऐसी मज़ीद मालूमाती वीडियोस देखने के लिए अनोखे टोटके को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें।